वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसुची बड़ सूचना नुआ अपडेट पुणी मारी आसुची आउ एक भयंकर बात्या फेड्री करिपारे बहु क्षयक्षति एपटे राज्य में शीत कमी हिट वेव जारी आग को बढ़ ताती। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुछंती आजिर ताजा खबर तेज यहाँ नहीं संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन जानिबा ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब कर सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे मारी आसुची पुणी एक भयंकर बात्या फेड्री माडागास्कर को हिट करिबो भयंकर बात्या फेड्री कैटेगोरी 4 झड़ रूप नहीं स्थलभाग लैंडफॉल पूर्व पवन वेग 150 किलोमीटर अधिक रहा आशंका कर 2 सप्ताह तले इंडोनेशिया निकट में सामुद्रिक झड़ फेड्री सृष्टि होता। फेब्रुआरी 6 तारिख में इंडोनेशिया निकट में सृष्टि होता फेड्री 14 दिन भितर भारत महासागर में 4000 माइल अतिक्रम कर बात्या इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन रु फेड्री झड़र आखि कैद होती। भारत महासागर उपर गति करने समय बात्यार चित्र कैद होती। अति भयंकर दृश्य माडागास्कर महाबात्या उग्र रूप धरी आग को बढ़ुछे। तेबे पानीपाग विज्ञानी जासन निकोलस सूचना भीषण सामुद्रिक झड़ फेड्री कैटेगोरी 4 हरिकेन रूप नहीं मॉरिशस रे उत्तर पाक दे पार करिबो। सामुद्रिक झड़ पहुंचवा पूर्व मॉरिशस रु सब विमान उड़ान रद्द कर जायतिला। तेबे माडागास्कर मंजरी और फारफांगाना मझिरे हिट करिपारे एही फेड्री ଏହି ସାମୁଦ୍ରିକ ଝଡ଼ ବହୁ କ୍ଷୟକ୍ଷତି କରିବାର ଆଶଙ୍କା ରହିଛି। ଶୁକ୍ରବାର ରାତି କିମ୍ବା ଶନିବାର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମାଡାଗାସ୍କରରେ ଝଡ଼ର ପ୍ରଭାବ ରହିବ। ମାଡାଗାସ୍କରରେ ବର୍ଷା ବନ୍ୟା ସାଙ୍ଗକୁ ଭୂସ୍ଖଳନ ଆଶଙ୍କା ରହିଛି। ଏହା ସହ ବଡ଼ ବଡ଼ ଜୁଆର ଉପକୂଳ ଅଞ୍ଚଳକୁ ପ୍ରଭାବିତ କରିପାରେ। ଆଉ ଏପଟେ ଓଡ଼ିଶାରେ ଶୀତ ସମାପ୍ତ 2 ରୁ 3 ଦିନ ମଧ୍ୟରେ ତାପମାତ୍ରା 35 ଡିଗ୍ରୀ ଛୁଇଁବ। ହିଟ୍ ୱେଭ୍ ଜାରି ଓଡ଼ିଶାରେ ଏବେ ଶୀତ ସରିଯାଇଛି। ସମଗ୍ର ରାଜ୍ୟର ଉଭୟ ଦିନ ଓ ରାତିର ତାପମାତ୍ରା ଧୀରେ ଧୀରେ ବୃଦ୍ଧି ପାଉଛି। तेज आसंता 2 ରୁ 3 दिन मध्य राज्यर अनेक स्थान में तापमात्रा 35 डिग्री छुईब। आग को खरार प्रकोप आहरी बढ़ियो बोली भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर सूचना दी जाइए। मार्च मास प्रथम सप्ताह बेलू ओडिशा रे प्रचंड खरा हेब। खरा सह गुळगुळी अनुभूत हेब। एही समय राज्यर केतेक स्थान में तापमात्रा 40 डिग्री टपिपारे बोली पानीपाग केन्द्र अनुमान करिछि। तेबे गतकाली दिन 12टा बेले भुवनेश्वर तापमात्रा 34 डिग्री छुई जाइथिला।